तौबा तौबा तौबा, सारा मूड खराब कर दिया। तो हेलो फ्रेंड, मैं हूं अभिजीत और ये है हंस भाई, ये अमित भाई। तो आज करने वाले हम लोग प्रैंक। तो प्रैंक कुछ ऐसा रहेगा, ये अपना जो आपको दिख रहा है बीटी, इसमें अपना मतलब जो गैस वाली मतलब है जो वो बजाएंगे और किसी के मतलब पास जाके और कुछ ये सब करेंगे, बजा देंगे कि जिसके पास जाना है उसके पास। और ये प्रैंक वीडियो शूट हो रहा है वीडियो की तरफ। Oh my God! Wow! कौन है ये लोग? नो, कहाँ से आते हैं? तौबा तौबा तौबा, सारा मूड खराब कर दिया। शर्म करो, भगवान से डरो। ओ भाई, मारो मुझे, मारो मुझे, मारो। नहीं, ये मजाक हो रहा है। एक सेकंड यार। तौबा तौबा तौबा, सारा मूड खराब कर दिया। कौन है ये लोग? कहाँ से आते हैं? कंट्रोल। ये तो टट्टी है। ओ नो! मार साले का खोपड़ी तोड़ साले का।